हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे आपके अपने यूट्यूब चैनल में। मैं नरेश कुमार रेगर इस रेस्कोप डी कफ सिरप के बारे में आपको यूजेस के बारे में बताता हूं आज। तो इसमें 2 सोल्ट होते हैं, डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरम्फेनामाइन मेलिएट कफ सिरप। ये एक एंटी कफ सिरप आती है, रेस्कोप DX के नाम से आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। इसमें 2 दवाओं का एक संयोजन होता है जो सूखी खांसी से हमें राहत देता है। क्लोरम्फेनामाइन मेलिएट एक तरह का एक एंटी एलर्जिक होता है जो एक तरह का रासायनिक संदेशवाहक है। हिस्टामिन के प्रभाव को रोककर एलर्जी से जुड़ी खांसी को कम करने में हमारे शरीर में फेफड़ों में मदद करता है। डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन हाइड्रोब्रोमाइड एक कफ को नाश करती है, या सीधी भाषा में बोल देते हैं हम, कफ का नाश करने वाली एक एंटी एलर्जिक दवा है जो मस्तिष्क में कफ के केंद्र की गतिविधियों को कम करके खांसी से राहत देती है। यह एक रेस्कोप DX सिरप होती है। और हम बात करते हैं क्लोरम्फेनामाइन मेलिएट डेक्सामेथोर्पेन हाइड्रोब्रोमाइड का उपयोग सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है। इसका उपयोग गले में जलन, छींकने और नाक बहने के कारण होने वाली खांसी से अस्थायी राहत के लिए किया जाता है। और हम फिर इसकी डोजेस के बारे में आपसे बात करते हैं। इसमें 2 साल से 6 साल तक के बच्चों को लिए 2.5 ml दिन में 2 बार दिया जाता है, और चाइल्ड को बच्चों में पिलानी चाहिए। और 6 साल से लेकर 15 साल तक के बच्चों को 2.5 ml दिन में 3 बार दिया जाता है। और एडल्ट में इसको 10-10 ml दवाई सुबह शाम दी जाती है। और देखा जाए तो इस दवाई का कुछ भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता है। फिर भी किसी को अगर ज़्यादा नींद आती है, कमजोरी आती है, चक्कर होते हैं, सिर दर्द होते हैं, या कुछ भी ऐसे सिम्टम्स दिख जाते हैं तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श लें। लास्ट में हम बात कर लेते हैं कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में।